तो हेलो गाइस, वेलकम टू अजरू भाई ब्लॉग में आपका स्वागत है। तो देखिए पूरा ब्लॉग एंड तक। तो ये हमारे सभी ड्राइवर भाई हैं और इन भाई की गाड़ी फंस गई है इन यहाँ में हतीन पार करके नहीं मरोखड़ा में। इनकी ISTP नहीं आ रही यूपी की, तो इन्हें आज यहाँ 4-5 दिन होगा तो ये यहाँ घूम रहा है, इंजॉय कर रहा है। तो गाइस फाइनली ये गाड़ी खड़ी है इनकी, 2 पीछे वो खड़ी और एक ही है और 3-4 आगे खड़ी हैं। ये खड़ी 3-4 दिन से परेशान है, इनकी ISTP ना डल रही है ही। तो ये अपना सब ड्राइवर भाई यहीं दुकान पे बैठा ही नहीं रहे, ये चाय ठंडा पानी ही नहीं ताव पिए बैठे रहे हैं मरोखड़ा में, ही नहीं काट रहा दिन ने रात भी दिन भी इनकी ही नहीं कटती रहे। तो अब ये घूम रहा है, सब पामन उड़ा कर रहा है, घूम फिर कर रहा है। शाम को टाइम है, पूरी अच्छी हरियाली है, अच्छी ठंडक है, मौसम क्लियर है, तो सब एंजॉय कर रहे हैं, सब मज़ा ले रहे हैं। ये अपना रत्ती भाई है, शकील भाई, नाजिम भाई, शाहिद भाई, ये मैं हूँ भाई, मुँह तो तुम जान रहा हो, तार अजरू भाई ब्लॉग। तो गाइस ये अपना मिनी ब्लॉग है छोटा सा, तो लाइक और फॉलो कमेंट और सब ठोक के सब कर दियो, ठीक है गाइस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।